राम राम जी सभी दर्शकों को। आज का वीडियो हमारा अपने डेयरी फार्म से है। इस वीडियो में हम आपको एक फर्स्ट टाइमर मुर्रा जोटी दिखाएंगे, जिसमें अभी फ़िलहाल का मौके का 9 किलो दूध तैयार है। बिल्कुल छोटे सींग की फुल हाइट लेंथ की जोटी है। जिस भी मेरे भाई को लेनी है कॉन्टैक्ट कर सकता है, स्क्रीन पे नंबर मेंशन किया हुआ है। बढ़िया अच्छी हाइट लेंथ की फर्स्ट टाइमर मुँह से 4 दांत जोटी है। लेने के इच्छुक है वो कांटेक्ट ज़रूर करे। और जो पहली बार चैनल पे आया, चैनल को सब्सक्राइब करे, वीडियो को लाइक करे, शेयर करे।